ऐसी विचित्र आवाजें जिन्हें आप पहली बार सुनोगे। और लास्ट वाली आवाज तो सच में काफी दर्दनाक है। सबसे पहले एंट्स की आवाज। आपने नियंडरथाल के बारे में जरूर पढ़ा होगा, लेकिन क्या आपको पता है कि उनकी आवाज कुछ इस तरह थी। वेल की आवाज कितनी डरावनी होती है ये तो हम सब जानते हैं, लेकिन क्या आपने कभी वेल को गाते हुए सुना है? अगर नहीं तो आज सुन लो। क्या आपने कभी ये सोचा है कि पिरामिड को बनाने वाले एंशिएंट इजिप्शियंस की आवाज आखिर कैसी होगी? तो सुनो। और सबसे आखिर में है कुआई ओ बर्ड की आवाज, जो तब रिकॉर्ड की गई थी जब वो किसी फीमेल बर्ड को गाना गाकर बुला रहा था। लेकिन अफसोस, ये उस प्रजाति का आखिरी पक्षी बचा था और इसके बाद ये पक्षी दुनिया में कहीं नहीं दिखा।